वैतरना नदी के ऊपर बन रहा है रेलवे ब्रिज। तो काम बहुत शोर से हो रहा है। राइट साइड का हो चुका है, लेफ्ट साइड में जो ब्रिज बन रहा है इसका देख सकते हो काम 50% हो चुका है। इसमें भी बड़े बड़े पिलर्स और ये आगे 100 साल के लिए तैयारी किया जा रहा है कि बार बार इस काम को नहीं किया जाए। यह वैतरना रिवर में बन रहा रेलवे पुल, जो कि अभी आने वाले टाइम में लोकल्स दौड़ेगी इसके ऊपर। तो वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो शेयर करना।